खांसी की सिरप से हुई बच्चों की मौतों ने देश को दहला दिया है। गुरुवार को मध्य प्रदेश पुलिस ने तमिलनाडु के फार्मा कंपनी मालिक एस रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है। उन पर आरोप है कि उनकी कंपनी द्वारा बनाया गया कोल्ड ड्रिप खांसी सिरप मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत का कारण बना। पुलिस ने रंगनाथन को चेन्नई में गिरफ्तार किया और आज अदालत में पेश किया जाएगा। अदालत की प्रक्रिया के बाद उन्हें ट्रांजिट रिमांड पर मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा ले जाया जाएगा। पुलिस का कहना है कि इस मामले में आगे की जांच जारी है। देश भर में इस खबर से चिंता और आक्रोश का माहौल है। अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें।